इस दिवाली ये रेसिपी आपको ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। इंस्टेंट है, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम काजू लिया है और इससे एकदम फाइन पीस के रेडी कर लेना है। और आप जब भी इसे पीसो तो इसे छान लेना है। उसके बाद मैंने एक कढ़ाई ली है जिसमें मैंने यहाँ पे पानी डाला है। यहाँ पे मैंने 120-25 ml पानी डाली है और उसके बाद मैंने यहाँ पे 200 ग्राम चीनी का इस्तेमाल करा है। आप चाहो तो चीनी की क्वांटिटी कम भी कर सकते हो। मैं अक्सर घर में बनाती हूँ तो मैं 150 ग्राम ही, मतलब 150 ग्राम ही चीनी डालती हूँ, उससे ज़्यादा मैं चीनी नहीं डालती हूँ। लेकिन मार्केट वाले में 250 ग्राम में 250 ग्राम 200 ग्राम ऐसे चीनी आती है। तो मैंने अभी यहाँ पे 200 ग्राम चीनी का इस्तेमाल करा है। आप अगर थोड़ा सा मीठा खाते हो तो इतना एकदम परफेक्ट है। इससे ज़्यादा अगर डाल दोगे तो बहुत ज़्यादा मीठी हो जाएगी। और उसके बाद जैसे ही इसमें तार में एक तार बनने लगी है, मैंने काजू का पाउडर डाल दिया है और यहाँ पे गैस की फ्लेम को लो कर देनी है और लो फ्लेम पे ही इसे बहुत अच्छे तरीके से पकाना है। यहाँ पे इसे पकाने में 3 से 4 मिनट लग जाती है। आप इसे छोड़ नहीं सकते हो। जब आप काजू कतली बनाते हो या फिर काजू कोई भी मिठाई बनाते हो तो यहाँ पे ध्यान रखना है, उसे छोड़ना नहीं। और उसके बाद 1 चम्मच भर के यहाँ पे मैंने घी डाला है। घी डालने से मिठाई में बहुत अच्छी सॉफ्ट हो जाती है। ये मिठाई सॉफ्ट बनती है, बहुत टाइम तक सॉफ्ट रहेगी और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और बहुत अच्छा सा, जैसे आपने घी डाला है तो बहुत अच्छा चमकदार बनता है, देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। बहुत ईजी रेसिपी है। आप कभी भी, जैसे घर में कोई मेहमान आने वाले हैं 3-4 घंटे टाइम में, तब भी आप इसे बहुत ही आराम से घर में बना सकते हो। और बहुत अच्छे तरीके से मैं इसे कढ़ाई में फैला रही हूँ। और उसके बाद आप देख सकते हो जैसे ही ये थोड़ी सी ठंडी हो गई है, मैंने इसे नीचे उतार के और ठंडा कर दिया है। बहुत अच्छे तरीके से 2 से 3 मिनट तक इस तरीके से मिक्स करा है। मिक्स करने के बाद मैंने एक पॉलीथीन शीट ली है, उस पर बहुत अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर रही हूँ। इस तरीके से काजू कतली बहुत शानदार बनती है या फिर काजू रोल बहुत ही अच्छी बनती है। और उसके बाद मैंने इसी पॉलीथीन के ऊपर भी इसे कवर कर दिया और इसे मैंने बेल दिया। इसके ऊपर मैंने चांदी बर्क और केसर छिड़का है। जो भी आपको पसंद हो वो लगा सकते हो। और 1 घंटे बाद इसे कट कर लेना है। और इसी के मिक्सचर से ये रोल भी बनी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपको जो भी पसंद हो ये काजू से बना सकते हो। बहुत ही ईजी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और घर में बना रहे हो तो बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होगी। और आप देख सकते हो ये काजू कतली देखने में बहुत ज़्यादा शानदार लग रही है। थोड़ी सी जब स्टार्टिंग में आप इसे काटोगे तो थोड़ी सी शेप बिगड़ सकती है, लेकिन उसके बाद बहुत ही परफेक्ट बनती है। रेसिपी अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।